हेलो स्टूडेंट्स, गुड मॉर्निंग। गायत्री विद्या मंदिर कानपुरा की ऑनलाइन कक्षाओं में आपका स्वागत है। हम साउंड्स ऑफ इंग्लिश अल्फ़ाबेट्स डिस्कस कर रहे थे, जो कि दो वीडियो में हमने लगभग एक्स तक के साउंड्स डिस्कस किए थे और आपको समझाए थे। फिर मैंने इसका आपको ये पीडीएफ भी भेजा था। आई होप होमवर्क करके आपने, मुझे फ़ोटोज़ तो बहुत कम बच्चों ने भेजे हैं, लेकिन अपनी नोटबुक में नहीं किया हो तो आप कर लीजिएगा। सो स्टार्ट टुडेज क्लास। आज की कक्षा में हम कुछ वर्ड को पढ़ना सीखेंगे, क्योंकि ये पूरी हमारी जो वीडियो सीरीज़ है, जो क्लास है ऑनलाइन, ये इंग्लिश की रीडिंग पर बेसिस है। आपको रीडिंग के लिए ध्यान देना, रीडिंग कैसे करनी है। जिन बच्चों की रीडिंग वीक है उन बच्चों को विशिष्ट रूप से इस पर ध्यान देना, और जिनकी अच्छी रीडिंग है उनको इसके प्रोनाउंसिएशन को समझना है और अच्छे तरीके से इसकी प्रैक्टिस करनी है। एक बार मैं ब्रीफ रिवीजन देख लेता हूँ साउंड्स ऑफ इंग्लिश अल्फ़ाबेट्स का, उसके बाद हम इससे अगले बिंदु पर बढ़ेंगे। आप देखिए, मैंने आपके सामने वही पीडीएफ लगाई है जो आपने होमवर्क में की होगी। ए का साउंड आ, ए और ए से था। कार, गेम, कैट। बी का बैट, ओनली ब साउंड है। सी का स और क, सेल एंड कार। डी का ड, डे एंड डॉग। ई का आई एंड ई, बैड एंड दीज, ईट, बी। इन सब में देखो ई को ई पढ़ा जा रहा है या फिर ए पढ़ा जा रहा है, यहाँ पे बैड पढ़ा। उसके बाद आप देखिए एफ को फ, और पी एच और जी एच को भी फ पढ़ा जाता है। मैंने बताया था आपको, फार, फैक्ट, फोन या लॉफ, यहाँ पे जी एच को फ पढ़ा गया। जी को ग और ज। एच को ह, हैन, हाउस। आई को ई या आई, डिड, 5। जे को जग, जैम। देखो जे जहाँ भी आएगा एक ही साउंड है ज का। के के लिए क, काइट एंड कीन। एल के लिए ल, लाइक, लिटिल। फिर एम के लिए देखो आप म, मैंगो एंड मैन। एन के लिए न या अंग, नेस्ट एंड मैंगो। यहाँ पे अंग की साउंड आ रही है, तो नेस्ट या मैंगो दोनों के लिए न के लिए एन साउंड, एन वर्ड प्रयोग में लिया जाता है न साउंड के लिए। फिर आगे देखिए ओ, औ या ओ, डॉग, बोन, बोट, रॉ। ठीक है बच्चों, इसमें एक और वर्ड आ सकता है। पी के लिए प, प्ले, पैट। क्यू के लिए क या क्व, और क्यू हमेशा अपने साथ यू लेटर रखेगा। क्वेल, क्वीन, एंटिक। फिर आर के लिए मैंने बताया था र, रेस्ट, रोज। फिर एस के लिए स या ज, जैसे स्नैक, वॉज, एजेज, स्कूल। टी के लिए बच्चों एक ही था ट, टेबल, सर्वेंट। यू के लिए अ भी है, यू भी है और ऊ भी है, जैसे डक, अ की ध्वनि। यूज, यू को यू ही पढ़ा, और जून, यू को ऊ पढ़ा। फिर आगे देखिए वी, सेव, विजिट, व पढ़ा। डब्ल्यू को भी व, वेव, वॉर्म, वीक। एक्स को ज या एक्स, जैसे रिलैक्स और जाइलम। वाई और जेड की ध्वनि में य और ज आएगा, जो कि नेक्स्ट एग्जाम्पल में मैं आपको बताऊंगा। अब हम जो ए के पर्टिकुलर साउंड है उनके ऊपर चलते हैं। जो ए के जो साउंड है उनके कुछ और एग्जाम्पल लेते हैं। आपको इन एग्जाम्पल्स को अच्छे से समझना है, और जब मैं इसको आप पीडीएफ के रूप में भेजूँ तो इनको आप नोट करोगे और पढ़ने की प्रैक्टिस करोगे। आपके सामने केवल लेटर ए के जो वर्ड है वो लिखे हुए, लेटर ए से जो स्टार्ट हो रहा है या ए जिसमें आ रहा है और उनको कैसे पढ़ा जाए, और ए की जो वेरियस काइंड ऑफ साउंड्स है, ए की जो अलग अलग ध्वनि है, उनके भी कुछ एग्जाम्पल मैंने लिखे हैं। ये कम्प्लीटली आपको समझाने के लिए इंग्लिश रीडिंग को प्रैक्टिस के तौर पर ही सीख सकते हैं, दूसरा इसका कोई जरिया नहीं है। इनको रटना नहीं है, समझना है। शुरू करते हैं ए, और पहली जो साउंड है वो आई वाली साउंड है। ए की जो 3 साउंड बताई थी मैंने, ए, आई और आ, तो आ पे तो बहुत कम साउंड रहती है। आ वाले वर्ड आपको बहुत कम देखने को मिलेंगे। मैंने यहाँ पे 2 साउंड डिस्कस किए, आई और ए। ठीक है बच्चों, इनको आप देखिए एक बार, समझिए। मैं इसको पढ़ूंगा और उसके बाद आपको भी इनको पढ़कर अपनी नोटबुक में नोट करना है, वहाँ जहाँ से मैं पीडीएफ भेजूंगा। पहली जो साउंड है वो आई।
देखिए बच्चों यहाँ लिखा हुआ CAB, सब में A आ रहा है, DAB A, LAB A, TAB A आया, BAD A, DAD और इसमें भी A। इन सब में A को I पढ़ेंगे तो ये हो जाएगा कैब, डैड, डैब, लैब, टैब, बैड एंड डैड। इन सब में आई की ध्वनि आएगी। जब आप इनको पढ़ो, जब इसको कैब, डैब, लैब, टैब, बैड और डैड, ये आपके लिए एक ए साउंड को मैंने आपके सामने रखा। अब जो नीचे कुछ वर्ड लिखे हैं ये आपके लिए हैं, इनको आप पढ़ोगे। मैं आपको एक बार पढ़ के बता देता हूँ, फिर आप इसको बार बार पढ़ोगे और इसकी नोटबुक में लिखने के बाद भी रीडिंग करोगे। हेड, मेड, पैड, सेड, बैग, फैन। देखो फ आया, फ क्यों पढ़ा? क्योंकि एफ था। मैन, एम क्यों, म क्यों पढ़ा? क्योंकि एम था। पेन, वैन, कैप, लैप, मैप, नैप, राम, सॉरी ये यहाँ पर राम नहीं पढ़ा जाएगा, इसको रैम पढ़ेंगे। क्या पढ़ेंगे? रैम पढ़ेंगे। और इसी को जब किसी का नाम लिखेंगे तब इसी को पढ़ेंगे राम। टैप, बैट, कैट, फैट, हैट, मैट, पैट, रैट, वैट और सेट। इस तरह से बड़ा ही सिंपल है। हमने एक साउंड को समझा और उस एक साउंड के आधार पर हमने अंग्रेजी के इतने सारे शब्दों को पढ़ लिया। तो यही है, दैट सिंपल। आप केवल इनके साउंड को समझिए और लेटर को देखिए, उसके बाद आपके लिए अंग्रेजी पढ़ना बहुत आसान हो जाएगा। हम अगले साउंड पे बढ़ते हैं जो कि है दूसरा। लिखा हुआ है ए, वो आई था, यहाँ पर ए है। जैसे PAY, इसमें ए के साथ वाई भी रहेगा। यहाँ पर भी देखिए, यहाँ पर भी देखिए RAY, SAY। तो ए की ध्वनि, एक तो ए के साथ वाई आएगा जब ए को ए ही पढ़ेंगे, और एक ए के साथ ए और उसी स्पेलिंग में ई भी आएगा, ए भी आएगा और ई भी आएगा। पहले हम ए और वाई वाली ध्वनि को देखते हैं। जैसे PAY, तो प ए जुड़ा दोनों को तो पे बन गया। RAY, र और ए दोनों को जोड़ा तो रे बन गया। तो ये पे, ये रे, ये से, ठीक है। तो इनमें क्या ध्वनि आ रही है? ए की ध्वनि आ रही है। फिर अगर ए और ई दोनों आ जाए, जैसे आपके सामने देखो इस ब्रेक में, देखिए आप, यहाँ पर ए आया है और यहाँ पर ई आया है। ये ए और ई, ये ए और ई, यहाँ पर भी ए और ई। अब इनकी जो साउंड बनेगी देखियो, ये देखिए बर, आधा र, ब्र, ये श, ये स्ट, ये श। अब इनके साथ क्या जुड़ गया? ये बीच वाला ए साउंड जुड़ गया। तो ये ब्रे, शे, स्टे, से, इन सब में ए जुड़ गया। और फिर पीछे तो क की ध्वनि और इसमें ल की ध्वनि जुड़ जाएगी। तो ये बन जाएगा बच्चों ब्रेक, शेक, स्टेक और सेल। इन सब में इस आगे वाले साउंड के आगे, सॉरी ए था तो ए इसमें जुड़ गया, तो ए की मात्रा लग गई, इसीलिए इसको पढ़ा जाएगा ब्रेक, शेक, स्टेक और सेल। इसी तरह से हम इसके कुछ और एग्जाम्पल देखते हैं, और जो साउंड है वो किस टाइप की हैं वो देखते हैं। ये देखिए AI, पहले हमने पढ़ा था AY के बाद हमने देखा AE, पहले हमने AY देखा, फिर हमने देखा AE, और अब है हमारे सामने AI। तो AI आ जाए तो उसको भी ए ही पढ़ेंगे, इसकी भी साउंड जो आएगी वो ए की ही आएगी। ठीक है बच्चों, ए की ही साउंड आएगी। जैसे AI, AI, AI और AI। ट, पहला साउंड टी था तो ट आ गया। AI को ए पढ़ेंगे और इसको ल पढ़ेंगे। SN को स्न पढ़ेंगे, AI को ए पढ़ेंगे और L को ल पढ़ेंगे। CL को क्ल पढ़ेंगे, AI को ए पढ़ेंगे और M को म पढ़ेंगे। जो वर्ड को तोड़ो आप, अब जब इसको तोड़ोगे तो इसके जो अलग अलग साउंड है उनको एक बार लिख लो। M, AI को ए पढ़ेंगे और न पढ़ेंगे। ये सबसे बेसिक और सिंपल तरीका है अंग्रेजी को पढ़ना सीखने का। तो अब ये क्या बन गया? टेल, स्न के ऊपर ए की मात्रा लग गई स्नेल, क्ल के ऊपर ए की मात्रा लग गई क्लेम, और म के ऊपर ए की मात्रा लग गई मेन। एक होता है मैन, ये होता है मेन। इन दोनों में साउंड का फर्क है। इसमें एक में आई की आवाज़ आती है, इसमें ए की आवाज़ आ रही है। अंतिम है ए का ही रूप एक और EI। कहीं पर बच्चों आपको EI भी मिल जाए
तो हम क्या करेंगे, उसको EI को भी क्या पढ़ेंगे, ए पढ़ेंगे, इसको भी ए पढ़ेंगे। कहाँ पर, जैसे VEIL, तो ये क्या हो जाएगा व, ये बीच की साउंड हो जाएगा ए और ये हो जाएगा ल, तो वेल। EIGHT, सबसे पहले बच्चों ये तो आपको बार बार आपने पढ़ा होगा, मैथ्स में भी पढ़ा होगा, इसको 8 पढ़ते हैं, है ना। तो EI को क्या पढ़ा, ए पढ़ा, और GHT इसको पढ़ा, ट पढ़ा। तो ये हो गया 8 हो गया। इसी तरह से आपके सामने कुछ मैंने असाइनमेंट लिखा है जो आपके लिए है, लेकिन मैं आपको एक बार पढ़ के बताऊंगा। यही असाइनमेंट जब आपको मैं PDF के रूप में भेजूंगा तब आपको इसको अपना नोटबुक में इस तरह से लिखना है, जैसे मैं आपको लिख के बता रहा हूँ। ये वे लिखा, तब आप यहाँ लिखोगे व प्लस ए प्लस इज इक्वल टू वे। जैसे लिखा हुआ है क्ले, तो ये व प्लस ए इज इक्वल टू, सॉरी हाँ क्ले, ये क्ल प्लस ए इज इक्वल टू क्ले। तो आपको इस तरह से अपनी नोटबुक में लिखना है इन सबको, जैसे मैंने ऊपर ये लिखा हुआ है ना, इस टाइप से आपको अपनी नोटबुक में लिखना होगा। एक बार इसकी रीडिंग प्रैक्टिस करते हैं हम। ये हो जाएगा वे, ये क्ले, प्ले, ये प्रे, ये प के साथ र है तो प्र और ए जुड़ गया, तो प्र के ऊपर ए जुड़ गया तो क्या हो गया प्रे। ये स्ट के साथ ए जुड़ गया तो स्टे, ये म और म के साथ ए जुड़ेगा तो मे, और ये ल मेल। ये ग के साथ ए जुड़ा तो गे म गेम। ये फ्ल के साथ ए जुड़ा तो फ्ले और म फ्लेम। ये CHASE, तो ये चे, च था, च के साथ ए जुड़ गया तो हो गया चे, और ये ज चेज। ये GATE, ये ग के साथ ए जुड़ गया गे, और ये ट गेट। PLATE, प्ल था, प्ल के साथ ए जुड़ गया तो क्या बन गया प्ले और ट। फिर देखिए आप TAI, AI को भी हमने क्या पढ़ा था, ए ही पढ़ा था, तो ट के साथ ए जुड़ गया टे और ल टेल। ये चेन, ये वेट, पेंट, वेस्ट, वेट और फ्रेट। तो ये हमने कुछ साउंड पढ़े जो ए के साउंड थे, और ए के साउंड को हमने अलग से अच्छे तरीके से डिस्कस किया है। आपको मैं इसकी PDF सेंड करूंगा, और आपको उस PDF से इस ए के साउंड को कम्प्लीटली 1 से 2 बार रीड करना है, और उसके बाद आपको इसको समझने की कोशिश करनी है। हमने ए साउंड को अच्छी तरह से डिस्कस किया है। आपको जब अपनी नोटबुक में लिखोगे उसके बाद भी 8 से 9 बार आपको इसको पढ़ना है, और अपने को अंग्रेजी को पढ़ते वक्त जब ये सब सामने आएंगे हम, तो इनको शब्दों को पढ़ते वक्त हमें ये रूल्स पता होने चाहिए। थैंक यू सो मच बच्चों। इसकी PDF मिलेगी आपको वीडियो देखने के बाद। तब तक के लिए आप इन वीडियोस को ही आराम से देखिए, और उसके बाद मैं अपने आपको एक PDF भेज दूंगा, और आपको वहाँ से होमवर्क करना है। थैंक यू सो मच बच्चों, मिलते हैं अगली कक्षा में।